अच्छा अब्बास भाई देखें, हमेशा से मेरी बहनों की बड़ी रिक्वेस्ट रहती है कि नहीं भाई कुछ लाइन अलाइन स्ट्रेटनर लाजमी ला देंगे, स्ट्रेटनर ब्रश देंगे। अब आगे स्ट्रेटनर ब्रश इसको कहते हैं, लेडीज की बड़ी डिमांड है, ब्रश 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 मांगती है, ये प्रोफेशनल ब्रश है, इसको कहते हैं ब्रश, ये काम करता है। थोड़ा सा कॉस्टली है मगर बहुत अच्छा। देखिए मैं इसकी एक और चीज दिखा दूं, ये ब्रश मार्केट में चल रहा है मगर ये डुप्लीकेट है, काम करता ही नहीं है। अच्छा, अब इसको लोग ओरिजिनल करके बेच रहे थे मगर ये ओरिजिनल नहीं है, बिल्कुल फेक है। इसकी प्राइस जो है 900 रुपए, 900 रुपए। सही है, घटिया क्वालिटी काम ये है। कुछ मैं ये नहीं कह रहा कि मेरे पास चीज अच्छी आई तो मैं इसको अच्छा कह रहा हूँ, ये है अच्छा। ये आज से पहले मेरे पास 3500 रुपए का आया था, आज दोबारा आया। ऐसे रेट इंशाल्लाह दुआएं देंगे इंशाल्लाह लोग। 1950 रुपए का, ये क्वालिटी भी अच्छी है, इसकी क्वालिटी भी बहुत जबरदस्त। इसका डिस्प्ले भी मैं दिखा दूं, बड़ा जबरदस्त है। ये देखें इसका डिस्प्ले ओरिजिनल डिस्प्ले है, इसमें भी ऐसे डिस्प्ले मगर ये वर्क करता है। ठीक है, ये काम कर देगा, कितना जबरदस्त गर्म भी हो गया। लगाया बस में, देखिए हीट कितनी आ रही है, लगाते ही आने लगा। हाँ सही है, ठीक है। स्ट्रेट भी सही करेगा, 1900 रुपए, 1900 रुपए। ठीक है, केमी का ये भी नया डिजाइन में बहुत जबरदस्त चल रहा है, ये भी कस्टमर की ये बिल्कुल नया है। नहीं ये लेटेस्ट है, ये देखें ब्रश के साथ है, ये बिल्कुल सही है। इसकी प्राइस जो है 1750 रुपए, 1750 रुपए, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद एक ये बहुत जबरदस्त सेनकोर का मेरे पास ब्रश आया, ड्रायर वाला ब्रश है, बहुत अच्छी क्वालिटी का। मुझे मतलब अब तक जो है ना ऐसी चीज नहीं मिली। बिल्कुल सही है, सिर्फ 110 पीस है माशाल्लाह, बहुत अच्छी क्वालिटी है। ठीक है, जो भी मेरी बहन लेगी इंशाल्लाह दुआएं देंगी। जिसमें हेयर ड्रायर भी है। अच्छा, अरे जबरदस्त यार, ठीक है, हवा आ रही है, ठीक है, गर्म हवा है, ठीक है। ये बाल सुलझाने के लिए, बाल बनाने के लिए बेहतरीन है। ये बालों को स्टाइल भी देगी, और गीले बाल जब हम नहा के आते हैं तो बाल बड़े गुच्छे हो रहे, तो इसके लिए बड़ी जबरदस्त है। सही है, बिल्कुल सही है। जो 10 मिनट 15 मिनट में करता है, ये सेकंडों में करेगा, बिल्कुल सही है। देखिए बाद में कितनी, हाँ एयर गर्म आ रही है इसकी। हमारे व्यूअर्स को जरा दिखा दें। ठीक है, जबरदस्त है नईम भाई। और सेनकोर कंपनी का है, ठीक है, लोकल नहीं है, ब्रांडेड है, बहुत अच्छी क्वालिटी। इसकी कैटलॉग वगैरह भी दिखा दूं, ठीक है, बहुत जबरदस्त क्वालिटी है। ठीक है, ये कैटलॉग वगैरह है इसकी, बिल्कुल सही है। ये ओरिजिनल की पहचान सही है, बिल्कुल सही। कंपनी का है, प्राइस इसकी जो है 2500 रुपए, 2500 रुपए। अरे नहीं है बात भाई, मैं हंसना उसी वजह से, सिर्फ और सिर्फ 1200 रुपए, 1200 रुपए, बिल्कुल। ये चाहता मेरा भाई एमए ट्रेडर, इंशाल्लाह अल्लाह ने जिंदगी दी तो अब्बास भाई रमजान के बाद मैंने कहा था मैं 6 महीने साल बाद ऐसा एक बम फाड़ूंगा, वो बम भी इंशाल्लाह फाड़ूंगा इंशाल्लाह, क्योंकि अल्लाह ने मुझे इतनी इज्जत दी। यकीन करें मेरे पास लोगों की कमी नहीं है, ना माल की कमी है, अल्लाह का शुक्र। आप यकीन करें कमी नहीं हो रही। मैं जिस तरीके से माल बेच रहा हूँ, अल्लाह ने इतनी इज्जत दी, इतनी बरकत दी है बेशक कि मैं आपको बता नहीं सकता। बिल्कुल सही है, मर भी जाऊंगा मगर इससे पीछे नहीं हटूंगा। बिल्कुल सही है। मैं इसी तरह लोगों को एक एक पीस होलसेल में देता रहूंगा, लोग दुआएं देते रहेंगे और जलने वाले जलते भी रहेंगे इंशाल्लाह ताला। बिल्कुल सही है। अच्छा सेनकोर कंपनी का है, प्राइस बताएं। नहीं 1200 रुपए, 1200 रुपए, ठीक है। एक ये भी दिखा दिया, ये भी दिखा दिया। अरे ये क्या ले आए यार, बात में देखें माशाल्लाह, बेबी स्ट्रेटनर, बाजार बेबी स्ट्रेटनर है। ये देखें, ये लॉर्ड में आया हुआ है, ठीक है। देखिए लॉर्ड का जो स्ट्रेटनर होता है वो कहते हैं दूसरे मुल्क के लिए बनता है, वो कहीं से अरेंज करके हम अपने पाकिस्तान लेके आते हैं तो उसको लॉर्ड का माल कहते हैं, ठीक है। ठीक है, इसकी क्वालिटी इतनी जबरदस्त है, छोटा है मगर बड़े जैसा काम करता है, सही है। इसकी कीमत जो है 3500 रुपए है। कहाँ पे? बाद में 3500 नहीं, देखे इसमें 2 मॉडल है, पहले बता दूं। इसकी पैकिंग भी बहुत जबरदस्त है, अगर किसी को आपको गिफ्ट करना है तो बहुत जबरदस्त है। सही बात है यार, प्राइस 3500 रुपए। अच्छा आवाज भाई सिर्फ और सिर्फ 900 रुपए, 900 रुपए का ये चीज आई ना मेरे यार। ये छोटे स्ट्रेटनर में मेरे पास इससे अच्छा ना आज तक आया ना आएगा इंशाल्लाह ताला। नहीं भाई, ये मेरे पास लिमिटेड स्टॉक है, जिसको भी चाहिए ले ले। और ये हीट भी बहुत होता है, बात बेहतरीन, इजीली देखें आप। स्विच बोर्ड भी हमने आपको दिया है, हर तरह का स्विच इसके अंदर इजीली लग जाएगा। सही बात है, 900 रुपए प्राइस है इसकी, 900 रुपए। बाद में ये 900 रुपए हो गए, ये 1750 रुपए हो गया, ये 1950 रुपए का हो गया, और ये वाला हो गया सिर्फ 1200 रुपए। और ये दोनों का मैं रेफर करूंगा, ये दोनों चीजें आपने छोड़नी नहीं है इंशाल्लाह। जिसको भी चाहिए, दोनों चीजें बहुत प्यारी है। अच्छा बस भाई, ये बहुत प्रोफेशनल हैवी ड्यूटी ड्रायर आ गई मेरे पास, और VNG कंपनी के, ठीक है। पावर भी बहुत पावरफुल है, और इसके बटन भी बड़े प्यारे हैं, ठीक है। ये मार्केट में इसी तरह का ड्रायर 7000, 6000, 5500 का बिकता है, ठीक है। अगर हम ये दे रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 2250 रुपए का। इसका प्रेशर चेक करें, जबरदस्त। ये देखिए कहाँ तक हवा रही है, ये लोगों का अंदाजा है कि वो चलते कितना ही रहेगा। ये सही है, देखिए कहाँ तक हवा रही है, ठीक है। ये है ड्रायर, फिर खानदानी ठंडा गर्म दोनों है, सही है। ठंडा गर्म दोनों है। इसकी प्राइस और 2250 रुपए है, ठीक हो गया। ये इसका बॉक्स है, स्क्रीनशॉट ले लें आप, ठीक है। इसके बाद हमारे पास स्ट्रेटनर की बड़ी डिमांड थी मगर ये रह गया था, हर दफा मैं दिखा दूं 3-in-1 और काम भी बहुत अच्छा करता है। ये रोलर हो गया आपका, ठीक है, ये स्ट्रेटनर हो गया, और ये क्रिम्पर हो गया, बिल्कुल ठीक है। 3-in-1 शिनॉन कंपनी का ये स्ट्रेटनर 3-in-1 है, बहुत अच्छा वर्किंग करता है। ये इसका बॉक्स है, ठीक है, ठीक है। 1300 रुपए इसकी प्राइस है, 1300 रुपए इसकी प्राइस है, सही है, ठीक हो गया, जबरदस्त है। और माशाल्लाह काम भी करता है, स्ट्रेटनर, रोलर, क्रिम्पर, तीनों चीजें आ जाएंगी इसमें, बेहतरीन है। ऑपरेट आपने पूरा बंद करके करना है इसको, ठीक है।
अच्छा बाद में माशाल्लाह हमारे भाइयों के लिए भी बड़ी जबरदस्त चीज आ गई। देखिए शेवर की रेंज बहुत जबरदस्त आई है। ये केमिकम पहले इससे पहले बेच चुके हैं, 3-in-1 इसी में डेलिंग का है, बहुत अच्छी क्वालिटी है। शेवर है इसमें क्लीन शेव करने के लिए, ठीक है, ये क्लीन शेव करने के लिए शेवर आ गया आपका, ठीक है। नाक कान के बाल कटिंग करने के लिए आ गया और ये बारी कटिंग करने के लिए आ गया, ठीक है। 1100 रुपए का रेट है इसका, हमने कर दिया सिर्फ 800 रुपए, 800 रुपए 800 रुपए का कर दिया। ये सिंगल हो गया। इसी तरह का प्रोफेशनल में बहुत सारे लोग जो है सिर्फ क्लीन शेव के लिए मांगते हैं, उनके लिए आ गया ये, ठीक है। एक प्लेट ये लगा हुआ, उसका एक्स्ट्रा प्लेट भी जो है इसके साथ ही है, सही है, ठीक है। पास में इसकी प्राइस जो है सिर्फ 950 रुपए, 950 रुपए। सिंगल में इसके एक्स्ट्रा कवर भी दिया हुआ, ये चार्जेबल इसके अंदर, सही है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास ये शेवर आ गया, ये जो है ये टेफ्लॉन सेरेमिक में बना हुआ होता है, ये बहुत जबरदस्त है, अप डाउन भी करता है, ठीक है। ये शेवर आ गया डिजिटल में, ठीक है। इसकी कंप्लीट एक्सेसरीज भी इसके साथ ही रखी सारी, ठीक है। इसके कवर, इसके जो सारी चीजें इसके अंदर है, और ये शेवर आ गया, बड़ा जबरदस्त शेवर है। इसकी प्राइस 1500 रुपए, ठीक हो गया, बहुत जबरदस्त है। काम करने कवर हट भी जाएगा। उसके बाद आप जो है इसको देखें ऊपर नीचे भी कर लेते हैं, ठीक है। जीरो पे भी बहुत जबरदस्त करता है, मैं भी करके दिखाऊं, मगर 1500 रुपए का ये, जी 1500 रुपए का स्पीड है। बाद में इसमें देखें ये दो स्पीड है, बहुत तेज चल रहा है, ठीक है, ठीक है। 1500 का बहुत अच्छी क्वालिटी का, सही है। इसके बाद मेरे दिल की जान, अच्छा मेरी दिल की जान, मेरी दुकान की पहचान, ये सबसे अच्छा ट्रिमर यार, ये टोटल मेटल में बना हुआ, ये इसका चार्जर है, ठीक है, ठीक है। ये इसकी कवर लगे बारीक मोटा कटिंग, सही है। ये खोल के दिखा दूं मैं, इसकी क्लिप भी दिखा दूं, और प्राइस भी बहुत जबरदस्त है। ये इसको नईम भाई बोलेंगे ट्रिमर का ढांचा, हाँ ये बहुत है, नहीं ढांचा नहीं, बहुत प्यारा ये है, बड़ा प्यारा मेटल है, ये बना हुआ है, मैं करीब से दिखाता हूं, ठीक है। बाद में इसकी स्पीड भी बहुत जबरदस्त है, ठीक है। साउंड बिल्कुल नहीं है इसका यार, ये बड़ा ये आपका चार्जेबल आ गया, ये यहाँ से इसका सेल निकल जाएगा, ठीक है, ठीक है। एक सेल मार्केट से और खरीद ले, 100 रुपए का आता है चार्जेबल सेल, सेल निकाल के आप लगा ले इसको, ठीक है। इसका देखिए चार्जर का देख, फ्लेक्सिबल चार्जर भी इसके, देख रहे हैं, सही है। ये इसके साथ लग जाएगा, ठीक है, जबरदस्त। ये आपका मोबाइल के चार्जर में लग जाएगा, सही है। और है कितने का नहीं भाई? पैसे आप बताएं बस भाई, बहुत प्यारी चीज है, सब आइटम में सबसे यार, ये सारे तुमने जितने भी शेयर बताएं इनमें सबसे हेवी बताएं कितने का? अच्छा 1500 अगर ये बता दिया तो ये कम से कम 2000 का तो होगा। बस भाई 2000 का नहीं है, सिर्फ और सिर्फ 950 रुपए का ये। अच्छा ये 1500 का, ये 950 का, ये लॉर्ड में आया हुआ है मेरे पास, बहुत प्यारी क्वालिटी है, बड़ी टाइट चीज है यार, ये बहुत जबरदस्त चीज है। 950 में आंख बंद करके ले जाएं, दुआएं देंगे इंशाल्लाह, बिल्कुल सही है, ठीक है। बाद में मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया ये, अच्छा है, ये मैं अपने लिए भी लेके जाऊंगा, बिल्कुल सही है, ठीक है। बस भाई 950 रुपए इसकी प्राइस हो गई, 1500 रुपए इसकी हो गई, 800 रुपए इसकी होगा, 950 रुपए इसकी होगा, बिल्कुल सही है। सबके फादर हैं ये फादर है, ठीक है।